7UP TezGam। तो अब आ रही है 14DN Awam Express। नंबर है इसका 8318। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू वी लव पाकिस्तान ट्रेंड्स। ये आ रही है 7UP TezGam, माय फेवरेट लोकोमोटिव ZCU। ये तो अचानक ही नमूदार हो गई थी। इसका क्रॉस होने वाला है 14DN अवाम एक्सप्रेस से, जो कि वजीराबाद जंक्शन पर मौजूद है। अभी सामने से आएगी 14DN अवाम एक्सप्रेस, जो कि वजीराबाद जंक्शन पर 7UP TezGam का वेट कर रही थी। चलें, वो आती है तो वो मैं भी आपको दिखाता हूँ। तो अब आ रही है 14DN अवाम एक्सप्रेस, जिसकी हेडलाइट्स बंद हैं और लोकोमोटिव है शायद PH20। नंबर उसका मैं अभी आपको बताता हूँ देख के। नंबर है इसका 8318।